भाई ऐसा पति तो किस्मत वालों को ही मिलता है। दरअसल इस आदमी की पत्नी के गले के नेकलेस का हीरा घर में गिर जाता है तो इसकी पत्नी जोर जोर से रोने लगती है और कहती है अब तो मेरा गला सूना सूना सा लगता है। तो इसका पति बोलता है टेंशन मत लो, मैं तुम्हारे नेकलेस के लिए ऐसा हीरा बनाऊंगा जो पूरी दुनिया में किसी के पास भी नहीं होगा। तो यह आदमी एक हीरे को इसमें डालकर गर्म कर लेता है और नया हीरा बनाने में लग जाता है। और अब यह बंदा ऐसा हीरा बनाएगा जिसे देखने के बाद इसकी पत्नी खुशी से पागल हो जाएगी। वह देखने से पहले अगर आप भी अपनी माँ को खुश देखना चाहते हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड कर दीजिए, वरना दुखी तो सब कर ही रहे हैं। आखिर में आप देख सकते हो इस बंदे ने तो गजब का हीरा बनाया है।